मटके से फ्रिज जैसा ठंडा पानी कैसे मिले, इसका राज जानना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। सबसे पहले आपके घर में अगर चूना या नया कोई भी मटका हो, उसको हम सेंधा नमक से वॉश कर लेंगे, धो लेंगे। नारियल के छिलके पे थोड़ा सा सेंधा नमक हम डाल करके इसको अच्छे से वॉश करेंगे। ध्यान रखिएगा, आपको नया काता यूज़ करना है या तो फिर नारियल का जो छिलका है वो काफ़ी शुद्ध होता है, क्लीन रहता है। हमें साफ और शुद्ध चीज़ों से इस मटके की सफाई करनी है। ध्यान रखिएगा, मिट्टी का कोई भी बर्तन हो, हमें कभी उसमें डिटर्जेंट नहीं लगाना है, क्योंकि जो मिट्टी का चीज़ होता है वो सोख कर लेता है आप जो भी लगाए उस पर। इसके लिए हमें ध्यान रखना है, डिटर्जेंट तो बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। सेंधा नमक से बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाता है, प्लस इससे पानी ठंडा भी रहता है। मटके को पानी से अच्छे से धो लिया, उसके बाद हम एक बाल्टी में या एक बर्तन में पानी भर करके इस मटके को 30 मिनट तक उसमें छोड़ देंगे। इससे मटका जितना पानी सोख करना चाहता है वो सोख कर लेगा, और उसके बाद जब भी आप इसमें पानी स्टोर करेंगे तो पानी ठंडा भी रहेगा और मटका पानी भी नहीं सोखेगा। तभी 30 मिनट बाद हम इसे पानी से निकाल देंगे, उसे अच्छे से वापस धो लेंगे। मटके को धो करके जो पानी बचता है आप उसे पेड़ पौधों में डालने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मटका अच्छे से साफ़ हो गया है। अब हम क्या करेंगे, 1 चम्मच सेंधा नमक 1 गिलास पानी में मिला करके उसे मटके में डाल देंगे। ये एक सीक्रेट टिप है, इससे क्या होगा कि मटके का जो पानी है वो ठंडा तो रहेगा ही, साथ ही अगर आपके मटके से मिट्टी का स्ट्रॉन्ग स्मेल आता है वो भी निकल जाएगा। तो इसके दो फ़ायदे हैं, तो ये टिप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो मटके का पानी हम अच्छी तरीके से चारों ओर फैला देंगे, सेंधा नमक का पानी, और इसे हम 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 30 मिनट बाद हम इस मटके को वापस अच्छे से पानी से, सादा पानी से वॉश कर लेंगे। 30 मिनट हो गया है, हम इस मटके को अच्छे से सादा पानी से धो लेंगे। जो पानी बचता है आप उसे वेस्ट नहीं कीजिएगा, पेड़ पौधों में डालने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मटका बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो गया है। अब हम इसमें पानी स्टोर करेंगे, तो हम यहाँ पर पीने का पानी इसमें भर देंगे। मटके में हमने पीने का पानी भर दिया है। अब हम इसमें तुलसी पत्ता और पुदीना पत्ता डाल देंगे। इससे पानी तो शीतल तो रहेगा ही, ठंडा तो रहेगा ही, साथ ही शुद्ध हो जाता है पानी और उसका टेस्ट भी अच्छा लगता है काफ़ी। अब हम लाल कलर का कॉटन का कपड़ा लेंगे और इसे धो करके मटके को चारों बाजू से ढक देंगे। लाल कलर का कपड़ा इसके लिए यूज़ किया जाता है क्योंकि इससे हीट पास नहीं होता है, तो पानी बिल्कुल ठंडा रहता है, गर्म नहीं होता है बाहर के धूप की वजह से या गर्मी की वजह से। अगर लाल कपड़ा नहीं है तो कोई भी कॉटन का कपड़ा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे ढक करके 4-5 घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। 4-5 घंटे के बाद आप इसका पानी निकाल करके देखिए, बिल्कुल फ्रिज जैसा ठंडा पानी है। आपको नज़दीक से दिखा देते हैं, देखिए पानी इतना ठंडा है कि ग्लास के ऊपर बूंदे भी जमा हो गई है। ये नुस्खा 100% काम करता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारा आज का ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं जल्द एक और अनोखी वीडियो के साथ, तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।